ये होती है भाई फार्मिंग। ये फार्मर हैं, इन्होंने अपने रहने के लिए एक कमरा बनाया है खेतों में। और ये 1 टन का एसी है, ये यहाँ पे लगेगा। और ये किचन वगैरह उन्होंने बना रखा है इतना बढ़िया तरीके से, एकदम फर्स्ट क्लास करके। अभी इसके अंदर पूरे पीवीसी होगी, हम एसी इंस्टॉल कर देंगे तो इसके अंदर पीवीसी होगी। ये देखो, ये जीना बना रखा है, ये पूरी ज़मीन ये है। ये ऐसा एकदम बढ़िया व्यू है यहाँ का। ऐसे ऐसे फार्मर होते हैं मेरे भाई।